We are fucking the beautiful nature, man. सारे ब्लॉगर ने down the channel and not terminating उसका वो 100-150 वो खड़ो है तेरा फोटो तगड़ा हुआ था ऐसा लगेगा तुझे उससे या 140 अपने घर के बंदे में दोबारा सुन रहे हैं हमारे भाई क्या है तू क्या कहना कौन कितने फॉलोअर है 7 फॉलोअर है घर में कितने मेंबर 12 घर आने नहीं सब्सक्राइब किया उनसे बंटी वो चाहते ही नहीं है मैं YouTube चैनल स्टार्ट करूं। नहीं वो चाहते ही नहीं है कि मैं ऐसे नाम रखूं चैनल हाथ में पकड़ कर तुझे हिलाने को थोड़ी बोला था फोन क्या वीडियो बनाने के लिए बोला था और के लिए बनाया यार कोसड़ी तेरी इतनी बनाई है ये ने साढ़े कोई मैं आज बात करना वो और कितनी छोटी अच्छी ले रहा हूं ना जाएगा। जय हिंद सर जी। अब कहां जा मेरी फंकी आंदे के बड़ी तू कत्ता पक्का तो राती के चित्त दा नहीं मेरा यार वो नेचुरल चीज है कि ओने नहीं क्या करेगी कहावत है अगर वो नहीं ना करना मैंने सही कहा ना मैंने मैं तो भी बंदा इतना कमजोर दिख रहा है भरियां तुम सर्दियों खिला तुम सही है millions of miles away from our destination and we are yet proceeding to our way. I'm not a blogger, man. I'm a stupid man. Tides legs. ओए फोटो खींचो नीचे ये ना आगे रहना ना We won! One we say. तो ये ब्यूटीफुल स्पॉट पे हम आ चुके हैं जहाँ पे महाराजा हरि सिंह रहा करते थे। यहाँ पे उनका पीक पॉइंट था। यहाँ पे उनका पीक पॉइंट है। यहाँ पे वो एनिमीज पे निगरानी रखते थे। तुम देख सकते हो नीचे कितनी डाउन मूव है। You can, man. It's easy. होश करो Do fast. Line is coming behind you. Success is like a pregnancy. How much times you got fucked? चलो आओ बीच में खिंचा रहा है मम्मा यार वीडियो बना फ्लाइंग राइट ओए बाल को कितना अम्मा कौन मार बंदा मेरा बैग Your camera is so awesome. Your camera is so awesome. जोर में तेरा वगैरह और कुछ गोड्डे है भाजी के सीधे खल्ले घंटों अगर था छुड़ के याद को यार भाई देखा फोटो खींचने ही नहीं आना एक बार है एक मिनट एक क्वेश्चन दे बाकी टाइम वही अबे इंडिया वीडियो बनाओ क्रिएट वीडियो What a sound, what a language. मुनी है
दिया राइस वेयर इज द मनी he's your crush है ना इस साइड बिल्कुल हे गाइस फोन कुत्ते को दिखा कुत्ते इस डॉगी को देखिए हम एक ऐसी लोकेशन पर पहुंच चुके हैं ये जो कुत्ता है वो पुट के हमारे ऊपर खाने के लिए आ रहा है और जो हम लोकेशन पर पहुंच चुके हैं ना वो बहुत ही अच्छी और बहुत ही ब्यूटीफुल है यार बहुत ब्यूटीफुल लोकेशन पर हम पहुंच चुके हैं अभी और यार हमारी ऑडियंस योर ऑडियंस इज वेरी ब्यूटीफुल अभी ये क्या उठाया पहुंच चुके यार जी गाइस तो हल्ला है क्या मैं और तो हल्ला है क्या आ क्या चीज गाइस आपने इसका एक्शन देखा वीडियो बनाओ वाओ नाइस कैच गाइस oh guys this is beautiful location वाओ बटा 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 कैच बाउंड्री से बाहर जाता हुआ बॉल और इसको क्या करें ये फोन ब्लॉगिंग करो तुम यार राके गाइस क्या दिखा कौन सी है यहाँ पर जानपुरों को यार तुम्हारा भी इतना फोन मेरे पास 10 से 10 है यार रेडी गाइस देखो हम पकड़ लेंगे बच्चा कहाँ जाएगा तो मुझसे नहीं जाता भाई दिल के बदले सनम हम दिल दे चुके हैं ओए फोन को पकड़ गाइस यार क्या करें इसका यार ओ कोई इसको पकड़ो मुझे नहीं खरीदना हमको यार मदर फकर है क्या